तो भाई आप देख सकते हैं। हेलो गाइस, वी आर बैक टू अगेन माय यूट्यूब चैनल मैक्स स्टंट एडर। आई होप आप अच्छा है। तो गाइस आज की इस ब्लॉग में कैसा है, ये आपको दिख रहा होगा पार्सल। तो आज करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। इसका वेट था बहुत टाइम से, तो ये भी आ चुका है। बहुत ही शानदार चीज़ मंगाई है। देखते हैं इसमें क्या है। तो भाई आप देख सकते हैं, हमने मंगाया है बोया का M1 माइक, जो हमारे इस गोप्रो के लिए मंगाया है। इसकी हमें बहुत नीड थी, तो खोलते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। जैसा कनेक्टर है, एक वायर ये आई है, एक वायर ये आई है, एक ऐसा कवर आया है, और ये रही मेन चीज हमारा बोया का M1 का माइक। ये माइक है, आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार चीज़ है। और ये सब कवर ऊपर का, नॉइज़ वॉइस नहीं आया है। ये हमें मंगाना था क्योंकि कैमरा तो ले लिया हमने, तो उसका माइक भी ज़रूरी था, तो माइक मंगा लिया है। अब मैं बताता हूँ माइक कैसे लगता है कैमरे पे। ये इजीली एक स्टैंड है, इसको आप इस पर यहाँ प्रेस कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो कवर आता है ये कैमरे पे, वो इजीली यहाँ से ये लगा के, और ये इजीली लग जाएगा। आप इसको देख सकते हैं, बहुत ही शानदार चीज़ लग रही है। बहुत टाइम से वेट कर रहे थे आने का। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप ब्लॉगिंग करते हैं, वीडियो क्लैरिटी एक बार को नहीं हो, लेकिन आपका तब तक वॉइस क्लियर नहीं होगी जब तक वीडियो मज़ा नहीं आता है। और कैमरे की आवाज़ भी अच्छी है, बट लेकिन इससे थोड़ा फ़र्क पड़ता है, तो इसलिए हमने मंगाया। तो गाइस अभी जो वॉइस रिकॉर्ड हो रही है वो हमारे बोया के माइक से हो रही है। आई होप इसकी वॉइस अच्छी आ रही होगी आपको। बाकी नेक्स्ट वीडियो बनेगी, उसमें और वॉइस क्लियर आ जाएगी। आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। इंस्टा स्क्रीन पर आ रही है, इसको फॉलो करना, क्योंकि जो वीडियो होती है वो आती है इंस्टा पे। और आपको माइक अच्छा लगे तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप भी परचेज करना। ब्लॉग को करते हैं और मिलते हैं किसी नए ब्लॉग में। तब तक के लिए